आज है हमारे मिनी बल्क का चौथा दिन और आज हम ट्रेन करेंगे चेस्ट। आज हम फैमिली के साथ एक 1 डे ट्रिप पे जाने वाले हैं। ब्रेकफास्ट के लिए अंडा भुर्जी बनाकर हम 11 बजे अमृतसर के लिए निकले। सारा दिन घूमने और लंच करने के बाद हम शाम को घर वापस लौटे। रात को हम ट्रेन करने के लिए निकले। चेस्ट के लिए इंक्लाइन चेस्ट प्रेस के 4 सेट, बैक फ्लाइज के 4 सेट और शोल्डर्स के लिए लेटरल रेजिस के 4 सेट लगाकर वर्कआउट हो गया खत्म। बॉडी में ज्यादा खाना होने की वजह से हम अपने मैक्सिमम पोटेंशियल पर ट्रेन कर पा रहे हैं। घर आकर हम एक 30 मिनट्स वॉक के बाद एडिटिंग करने बैठे। आज के लिए बस इतना ही। कल मिलते हैं डे 5 के साथ।